गाड़ी संख्या 0978 मंदसौर एक्सप्रेस जयपुर के रास्ते जोधपुर को जाने वाली अपने निर्धारित Hey everyone, today we are traveling to our college IIT Jodhpur. We are waiting for this moment since long time because COVID pandemic forced colleges to go online functioning. But now situations are a bit normal, so we are allowed to live in campus. So आज वो दिन आ गया कॉलेज जाने का जिसका ड्रीम बचपन से था IIT जाने का। मेरी ट्रेन 9:20 PM पे ओल्ड दिल्ली स्टेशन से और मैं घर से निकल चुका हूँ फुल एक्साइटमेंट के साथ। इस जर्नी में मेरे साथ होगा मेरा फ्रेंड पुनीत जो रेलवे स्टेशन पे मुझे ज्वाइन करेगा, और आप भी बने रहिए मेरे साथ इस जर्नी में। दिल्ली टू जोधपुर हम लोग जा रहे हैं और देखिए हमारे साथ है मेरा फ्रेंड राम पुनीत। ये है राम पुनीत मेरा फ्रेंड। और हम लोग जोधपुर पहुंच गए हैं और अभी जा रहे हैं स्टेशन से बाहर, देखते हैं वहां से ऑटो का क्या सीन है। वैसे राम पुनीत जो है वो उसकी पहचान का कोई है, उससे वो बात कर रखा है, तो देखते हैं अगर वो आए होंगे तो फिर हम लोग उससे कैंपस तक जाएंगे। ओके, तो हमें ऑटो तो मिल गया है कैंपस तक जाने का। शायद राम पुनीत जो है वो पहले से इनसे बात करके रखा था, तो ज़्यादा टेंशन नहीं हुआ है, तुरंत जाने का हो गया है। एक्चुअली मेरा मास्क जो है वो ट्रेन में कहीं गिर गया था, तो अभी मैं मास्क ले रहा हूँ। This is all about our journey from Delhi to Jodhpur. If you like this video, please consider like and subscribe.